आप जब भी सैमसंग का कोई महंगा फोन बाई करते हो तो फोन को बाई करने के बाद आपको अलग से 2-3 हजार रुपए एक्स्ट्रा देके उसका एडेप्टर भी बाई करना पड़ता है। मतलब समझ रहे हो ना, कंपनी दो जगह से प्रॉफिट जनरेट कर रही है। और जब एडेप्टर की बात आती है तो इनसे पूछा जाता है कि आप अपने महंगे फोन्स के साथ एडेप्टर क्यों नहीं देते हो, तो इनकी तरफ से जवाब आता है कि हम एनवायरमेंट फ्रेंडली हैं और ई वेस्ट मटेरियल ज्यादा ना हो, इसकी वजह से हम एडेप्टर को देना उचित नहीं समझते हैं। और इनका दूसरा इससे भी ज्यादा घिसा पिटा जवाब ये रहता है कि स्मार्टफोन यूजर्स के पास तो ऑलरेडी एडेप्टर होता है, तो हमें एडेप्टर देने की जरूरत ही क्या है। अब आपको लग रहा होगा कि ये चीज सिर्फ सैमसंग ही करती है, तो आप